ना ये आंवले का अचार है, ना ही ये आंवले का मुरब्बा है। चलिए रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। आंवले को 15 मिनट तक भाप लगा करके पकाएंगे, बीच बीच में उलट पलट लेंगे। आंवला पकने के बाद सॉफ्ट हो जाता है तो इसको हाथों से खोल करके इसका बीज निकाल करके फेंक देंगे। आंवले को ठंडा करने के बाद ग्रेटर के बड़े साइज के होल से ग्रेट कर लेंगे। फिर हम एक कढ़ाई लेंगे, इसमें 1 चम्मच घी डालेंगे। आंवले के लच्छों को हम कढ़ाई में डालेंगे और घी में मिक्स कर लेंगे। इसमें 1.5 कटोरी गुड़ डालेंगे। आंवला अपना पानी छोड़ता है तो इसमें पानी नहीं मिलाएंगे। अब इस समय इस रेसिपी को सिर्फ पकाने में 4-5 मिनट का समय लगेगा, तो इसमें हम डालेंगे कुछ मसाले। चम्मच को छू कर देखिए, अगर चिपचिपा लग रहा है या एक तार की चाशनी बन रही है तो गैस को बंद कर दीजिए। खरबूजे का बीज या काजू डालें। खट्टी मीठी आंवले की टेस्टी चटनी तैयार है। वीडियो आपको पसंद आता है तो प्लीज लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें।